वेलकम बैक फास्ट ग्रो इंग्लिश। आज की इस वीडियो में कुछ बर्ड्स के नाम सीखेंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों में जानेंगे बर्ड्स के नेम। मैना, मैना को इंग्लिश में मैना ही बोलते हैं। राम चिड़ैया, किंगफिशर, किंगफिशर। चील, ईगल या काइट। मुर्गी, हेन, हेन। चकता या अबाबिल, इसको भी इंग्लिश में अबाबिल कहते हैं। गौरैया चिड़िया, स्पैरो, स्पैरो। बुलबुल, नाइटिंगेल, नाइटिंगेल। शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच। उल्लू, आउल, आउल। सारस, क्रेन, क्रेन। तीतर, पार्ट्रिज, पार्ट्रिज। तोता, पैरेट, पैरेट। कौआ, क्रो, क्रो। कबूतर, डव या पीजन। मोर, पिकॉक, पिकॉक। बत्तख, डक, डक। मुर्गा, कॉक, कॉक। बटेर, क्वेल, क्वेल। हंस, स्वेन, स्वेन। गिद्ध, वॉल्चर, वॉल्चर। कोयल, कुकू, कुकू। कठफोड़वा, वुडपीकर, वुडपीकर। धनेश पक्षी, हॉर्नबिल, हॉर्नबिल। पीलक, गोल्डन ओरियल, गोल्डन ओरियल। कठफोड़वा, वैगटेल, वैगटेल। Okay viewers, thanks for watching this video.